एक ऐसा चिड़िया जो लगातार 10 महीनों तक उड़ती रहती है। इस बर्ड का नाम है कॉमन स्विफ्ट और यह हवा में ही खाना खाता है, पानी पीता है और यहाँ तक कि सोता भी हवा में ही है। साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग ये चिड़िया हवा में हज़ारों किलोमीटर दूर तक चल सकता है और ये अंडा देने के टाइम पर ही ज़मीन पर आता है। सोचो, जब हम कुछ घंटे ट्रैवल करते हैं तो थक जाते हैं और ये बर्ड हज़ारों किलोमीटर दूर तक चलता रहता है, वो भी हवा में।